माइक्रोवेव एब्लेशन की बात करें तो लार्जर नोड्यूल्स के लिए माइक्रोवेव टेक्निक आरएफए जैसी ही होती है, लेकिन बड़े नोड्यूल्स और हार्ड नोड्यूल्स में भी यूज़ की जा सकती है। इसकी कॉस्ट भी आरएफए की जितनी ही होती है, 1.5 लाख से 2 लाख रुपए तक। कई जगह पर ये महंगा होता है क्योंकि माइक्रोवेव जनरेटर का सेटअप और इलेक्ट्रोड थोड़ा कॉस्टली होता है। लेकिन अगर आपका नोड्यूल साइज बहुत बड़ा है तो आरएफए के बजाय माइक्रोवेव बेहतर और कॉस्ट इफेक्टिव साबित हो सकता है। इथेनॉल एब्लेशन, अगर आपका नोड्यूल सिस्टिक है, फ्लूइड फिल्ड है, तो इथेनॉल एब्लेशन एक सिंपल और सस्ता सॉल्यूशन है। इसकी कॉस्ट होती है 40,000 to 80,000 के बीच। प्रोसीजर